अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा नहायत और बड़ा मेहरबान है। अच्छा दोस्तों, आज हम 440 के बारे में आपको बताएंगे। 440 जो करंट है ये 3 फेज होता है और इसको 440 क्यों कहते हैं? वो इसलिए कहते हैं कि आप जब एम्पेयर मीटर के ऊपर दो बराडों के साथ वोल्ट चेक करते हैं ना, वाट चेक करते हैं, तो वो 440 शो होते हैं। मिसाल के तौर पे आप L1 और L2 को करेंगे तो 440, L2 और L3 को करेंगे तो 440, L3 और L1 को करेंगे तो 440। ये 440 एम्पेयर के ऊपर शो करने के करंट को 440 कहते हैं और उसी से ही मालूम होता है कि ये 440 है। लेकिन ये 3 फेज करंट होते हैं, इनके साथ न्यूट्रल मीटर से लेके डीपी तक जाती है। लेकिन आगे जो सिस्टम चलाती है, जैसे 3 फेज मोटर है, 3 फेज कंप्रेसर है, उनके साथ कभी भी 3 फेज के साथ न्यूट्रल नहीं जाती। न्यूट्रल साथ लगाई जाती है कि आपने वहां से डीपी से आगे कोई सिंगल चीज चलानी है तो न्यूट्रल वहां से लेके आप चला सकते हैं। अच्छा, इसके साथ ही हम आपको ये बता रहे हैं कि ये न्यूट्रल का 1 के साथ अगर करेंगे 220 हो जाएगा, N2 के साथ करेंगे 220 हो जाएगा, N3 के साथ करेंगे 220 हो जाएगा। सर अल्लाह आपको सेहत दे और तंदुरुस्ती दे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अल्लाह हाफिज।